अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे चिकन मखनी हांडी की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसको बनाने के लिए हमें चाहिए एक पैन में 2 टेबलस्पून ऑयल डालें और 2 ऑनियन काट के डालें। उसमें 15 या 20 ये काजू डालने हैं। इसको काजू को और ऑनियन को प्याज में ऑयल में फ्राई करना है। इतना ज़्यादा फ्राई नहीं करना, हल्का सा इसको फ्राई करना है। तो जब ये इसके प्याज़ों के किनारे हल्के से गोल्डन हो जाएंगे तो इसमें 3 टमाटर डालने हैं। टमाटर के छिलके उतार देने, उतार के 3 टमाटर इसमें डालें और इसका पेस्ट बना लेना है। और चिकन को फ्राई करने के लिए 1 टेबलस्पून बटर और 2 टेबलस्पून ऑयल डालना है। ऑयल में चिकन को फ्राई करना है। हाफ़ kg चिकन है। इसको जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट डालना है, हाफ़ टीस्पून सॉल्ट डालना है और इसको ऑयल में अच्छा सा फ्राई कर लेना है। और 3-4 इसमें ग्रीन चिलीज़ डाल लें। मैंने इसमें ग्रीन चिलीज़ का पेस्ट डाला है। इसको चिकन को अच्छी तरह से गला लेना है, कोई कसर नहीं बाकी रहने देनी। इसको अच्छा सा फ्राई करना है और इसके ऊपर ढक्कन दे के इसको गला लेना है। ये अपने ही पानी में गल जाएगा, लेकिन अगर नीचे लगने लगे थोड़ा सा पानी डाल दें और फिर ढक्कन दे दें ऊपर। ये इसका कलर बहुत प्यारा हो गया है और बहुत प्यारी खुशबू आ रही है जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट की। वन टेबलस्पून इसमें जाएगा विनेगर, 1 टेबलस्पून इसमें सूखा धनिया और 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर। जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट में फ्राई हो जाएगा। फिर ये इसमें स्पाइसेस डालने हैं, नमक, सूखा धनिया, काली मिर्चें, सफ़ेद मिर्चें। फिर इसमें हल्का सा पानी का छिंटा डालकर इसको ढक्कन दे दें। और जो पेस्ट हमने बनाया था काजू का, प्याज और टमाटर का, उसको मैंने ब्लेंडर में अच्छा सा पानी डालकर उसको बीट किया और इसको ऐसे पूनी में डालकर इसको छान लें। जितना ज़्यादा पानी डालेंगे उतना अच्छा वो छाना जाएगा। और ये मेरा चिकन गल गया है, अच्छा सा फ्राई भी हो गया है। इसको मैं निकाल लूँगी। चिकन बिल्कुल अच्छी तरह से गल जाए तो फिर इसको निकालें। जो मेरा बैटर था जो मैंने पूनी से छाना है वो अब मैं इसमें डालूँगी पैन में। और मैंने उसी पैन जिस पैन में चिकन बनाया था उसी में मैंने इस बैटर को डाला है। इसमें 1 टेबलस्पून बटर जाएगा, 1 टीस्पून ग्रीन चिली, हाफ़ टीस्पून सॉल्ट, हाफ़ टीस्पून ब्लैक पेपर और 1 टीस्पून वाइट पेपर इसमें डालना है। और इसके ऊपर ढक्कन दे दें। बहुत ज़्यादा छींटे उड़ रहे थे तो इस पे ढक्कन दे दें। जब इसके ऊपर हल्का सा ऑयल आ जाएगा और अच्छा सा बिल्कुल पानी बिल्कुल खुश्क हो जाएगा इसका अपना, तो फिर ये रेडी है। अब इसका पानी बिल्कुल ड्राई हो गया तो मैंने अब इसमें चिकन डाल दिया। जब पानी उसका बिल्कुल खुश्क हो जाएगा तब आपने चिकन डालना है इसमें। मैंने अभी इसमें चिकन डाला है और इसके बाद इसमें इसको थोड़ा सा भूनना है इस पेस्ट के अंदर। थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें जाएगा 1 कप क्रीम। क्रीम ज़्यादा ठंडी नहीं होनी चाहिए, रूम टेम्परेचर पे वाली क्रीम होनी चाहिए। वो मैंने इसमें पूरा कप डाल दिया है। स्मॉल साइज़ का कप था। क्रीम इसमें डालकर इसको ज़्यादा कुक नहीं करना, थोड़ा सा इसको पकाना है।
जो कप में थोड़ी सी क्रीम बच गई थी मैंने वो भी डाल दिया इसमें। अब ये मेरी चिकन बटर हांडी रेडी है। अब आप इसके ऊपर थोड़ी देर 5 मिनट के लिए ढक्कन दे दें। आई होप कि आपको मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। मुझे मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, मुझे सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। अपनों में रहें और खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।